हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त बिन्नी। जब भी आप एक अच्छी प्रॉपर्टी लेने जाते हैं तो क्या देखते हैं? एक बढ़िया लोकेशन, एक अच्छी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी और एक ऐसी प्रॉपर्टी हो जहां पर आपके बच्चे सुकून से रह सके। तो आज आपका भाई आपको लेके आ चुका है आइंशा नेचर्स पार्क में, डिजाइन बाय हफीज कॉन्ट्रैक्टर भाई, जिन्होंने ना डीएलएफ कैमिलियस जैसे बड़े प्रोजेक्ट को डिजाइन किए। अभी ना मैं क्लब में खड़ा हूं यार भाई, आपको इन्फिनिटी पूल मिल जाता है, बच्चों के खेलने की जगह मिल जाती है और ऐसी प्रॉपर्टी है जहां पर आपको 400 गाड़ियों की पार्किंग मिलती है। दोस्तों 2 एकड़ की सोसाइटी में आपको मिलने वाले 108 लग्जरी फ्लैट्स और सारे के सारे आईजीबीसी सर्टिफाइड ग्रीन बिल्डिंग होने वाली है। अगर मैं बात करता हूं इसकी लोकेशन की तो सेक्टर 41 सूरजकुंड फरीदाबाद होने वाली है। फ्लैट यार ऐसा है कि 2106 स्क्वायर फीट में इन्होंने ऐसा घर बना दिया है जो कि आपको सपनों का महल होने वाला है। कोई भी रिश्तेदार अगर आपके घर में आएगा वो जरूर बोलेगा यार क्या घर लिया है। और अगर लोकेलिटी की बात करता हूं तो वन ऑफ द बेस्ट लोकेलिटी है। कॉल कर दीजिए हमें अगर आप चाहते हैं ऐसा सपनों का घर लेना अपनी फैमिली के लिए। थैंक यू।